Check. Stop. हेलो फ्रेंड्स, मैं युवराज आपका बहुत बहुत वेलकम करता हूं आपके अपने चैनल एक्सेसिबल सेंटर पर। गाइस, आज मैं एक और वीडियो लेकर आ गया हूं आप सभी के लिए। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपको बीबीसी के बारे में बताऊंगा। जी हाँ, बीबीसी एक साउंड इफेक्ट आर्काइव लाइब्रेरी है जिससे आप साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा गाइस कि अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इस नॉलेज को ज़रूर शेयर करें ताकि उनके पास कुछ और नॉलेज आए। और आप अपने वैल्यूबल फीडबैक्स हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। और अगर आपको ये चैनल पसंद आता है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए हम ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं हमारा और हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये वीडियो मैं डेस्कटॉप के थ्रू बना रहा हूँ, यानी कंप्यूटर के थ्रू। तो हम अपने डेस्कटॉप पर चलेंगे। Desktop list. Op Studio 10 of 30. मैं अपने डेस्कटॉप पर आ चुका हूँ गाइस। अब हम यहाँ पर गूगल क्रोम को ओपन करेंगे। G. Google Chrome 12 of 30. ये मैंने अभी गूगल क्रोम पे एंटर कर दिया है गाइस। Start button. Desktop list. Google Chrome 12 of 30. वन सेकेंड। Combo box editable blank. Search Google or type in URL. Toolbar. तो फ्रेंड्स, ये हमारा गूगल क्रोम खुल गया है। मैं यहाँ पे सर्च करूँगा बीबीसी साउंड इफेक्ट्स। तो गाइस, हम सर्च करते हैं यहाँ पर। Blogger.com. B. Effects selected. B. C. Sound effects selected. BBC. Space. Sound effects selected. S. O. U. U. Unselected. N. N. Unselected. D. D. Unselected. E. Selection removed. F. F. A. C. T. Sound effect. Google.com. H. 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 BBC. Clickable. Main landmark. Clickable heading level. Clickable visited link heading level 3. B. Heading level. Clickable visited link heading level 3. BBC. Sound effects visited link https:// तो ये हेडिंग लेके हम बीबीसी साउंड इफेक्ट्स पे आए। अब मैं यहाँ पे एंटर करूँगा। BBC sound effects. Main landmark link. तो फ्रेंड्स, ये हमारी साइट खुल गई है बीबीसी साउंड इफेक्ट्स। मैं आपको बता दूं कि जो ये वाली साइट है ये एक बहुत बड़ी आर्काइव है साउंड इफेक्ट्स की। अगर आप एक ऑडियो ड्रामा बनाना चाहते हैं या कोई ऑडियो मूवी या कोई ऑडियो स्टोरी आप लिखते हैं, आप उसको रिकॉर्ड करना चाहते हैं या किसी भी तरीके से आप किसी भी साउंड इफेक्ट को यूज़ करना चाहते हैं तो आप यहाँ से साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करके उसको अपनी किसी भी थिंग में यूज़ कर सकते हैं। अभी हम इस साइट के ऊपर हैं। अब मैं आपको इस साइट पर साउंड इफेक्ट को ब्राउज़ करना और उसके बाद साउंड इफेक्ट को प्ले करना और उसे डाउनलोड करना सिखाऊंगा। तो हम चलते हैं यहाँ इस साइट पर आके हम टैब की से नेविगेट करेंगे। तो मैं अब आगे चलता हूँ। Sound effects visited link heading level 1. ये साउंड इफेक्ट्स है का विजिटर लिंक Variant है। voice volume 100. Volume 90. Volume 95. तो हमारा साउंड इफेक्ट का विजिटर लिंक है। Search edit. Search BBC sound effect. यहाँ पर आप किसी भी साउंड इफेक्ट को सर्च कर सकते हैं, लेकिन हम ब्राउज करेंगे। Perform search button. Search. Show search help button. Show search help. Open user menu button. Open menu door. Browse all BBC sound effects heading level 2 visited link. ब्राउज ऑल बीबीसी साउंड इफेक्ट्स आर्काइव। आपको ये वाला लिंक मिलेगा जब आप टैब से नेविगेट करेंगे। तो अब मैं इस लिंक के ऊपर एंटर करता हूँ। मैंने यहाँ पे एंटर कर दिया और ये हमारा पेज ओपन हो चुका है। Enable mixer mode button. Enable mixer mode. अब इस पेज पे भी हम टैब से नेविगेट करेंगे। Open sort by menu button. ओपन सॉर्ट बाय मेन्यू। Close filter menu button. Categories left parent. 0 right parent button. देखिए, यहाँ पे कुछ फिल्टर्स हैं। एक तो कैटेगरी, Duration left parent. ड्यूरेशन, Continents left parent. कॉन्टेनेंट्स, Reset filters button. रीसेट फिल्टर्स। तो हमें कैटेगरी सेलेक्ट करनी होगी पहले। Content. Duration. Categories left parent. 0 right parent button.
का एंटर करेंगे। अब हमारे पास यहाँ पर 23 कैटेगरीज आ चुकी हैं। अब हमें उनमें से किसी एक कैटेगरी को सिलेक्ट करना होगा। List with 23 items. Aircraft left parent 601 right parent check. फर्स्ट है एयरक्राफ्ट, Animals left parent 9. एनिमल्स, Applause left parent 1. अपलॉज, Atmosphere left parent. एटमॉस्फेयर, Bells left parent. बेल्स, Birds left parent. बर्ड, Clocks left parent. क्लॉक, Comedy left parent. कॉमेडी, Crowds left parent. क्राउड। Daily life left parent. तो ऐसी बहुत सारी चीजें हैं। Destruction left parent. Electronics left parent 500. चलिए मैं इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर अब यहाँ पर मैं एंटर करता हूँ। Checked. ये चेक्ड। अब हम बी प्रेस करेंगे, बी फॉर बॉल वाला बी, Cancel button. कैंसिल बटन और उसके बाद Apply button. अप्लाई बटन। तो अब हम अप्लाई पे क्लिक कर देंगे। ये हमारा वो कैटेगरी का फिल्टर अप्लाई हो चुका है। अब हमारे सामने इलेक्ट्रॉनिक्स की कैटेगरी की बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स खुल चुके हैं। हम तो अब हम टैब से नेविगेट करते हैं। Duration left parent 0 right parent. आप चाहें तो यहाँ से ड्यूरेशन सेलेक्ट कर सकते हैं कि कितने मिनट का आपको इफेक्ट चाहिए। Continents left parent 0. Reset filters button. Electronics button. Remove electronics filter. Enable autoplay button. Enable autoplay. Play button. Play sound. अब ये एक साउंड आई है, हम इसको स्पेस बार से प्ले करते हैं। Pause sound. Pause. Play sound. Play. ये एक साउंड थी। Enable looping button. Enable looping. Play button. Play sound. Pause sound. Pause. Play sound. Enable looping button. Enable looping. Share button. Share. Add to favorites button. Show download options button. Show download options. यहाँ से आप इस साउंड को डाउनलोड कर सकते हैं जब हम टैब से नेविगेट करेंगे, लेकिन मैं अभी इसको नहीं डाउनलोड करूँगा। Enable autoplay button. Autoplay is off. Show and search results button. Share button. Share. Add to favorites button. Show download options button. Down. Show more detail button. Play button. Play sound. एक और साउंड आई है, वो हम देखते हैं। Pause sound. Pause. Play sound. Play. ये कोई अलार्म की साउंड है लगता है। Enable. Play आगे button. चलते Enable. हैं। Share button. Add to. Show. Enable. Show and search results. Share button. Share. Add to favorites button. Show download option. Show more detail. Play button. Play sound. Pause sound. Pause. Play sound. Play. जैसे कि ये वाली साउंड है, एक टेलीफोन की साउंड है, लैंडलाइन की। तो अब हमें अगर इसको डाउनलोड करना है तो हम टैब प्रेस करेंगे। Enable looping button. Enable. Play button. Play sound. ये फिर से ये 2 बार प्ले बटन आता है गाइस, तो आप इसमें कंफ्यूज ना होइए अभी। Enable looping button. उसके बाद हम प्रेस करेंगे Share button. Share. शेयर बटन। यहाँ से हम किसी भी लिंक को शेयर कर सकते हैं, किसी भी साउंड इफेक्ट को। उसके बाद है Add to favorites button. Add to favorites. ऐड टू फेवरेट्स, Show download options button. Show. शो डाउनलोड ऑप्शंस। तो हम यहाँ पे डाउनलोड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। Hide download options. Hide download options. हाइड डाउनलोड ऑप्शंस, ये हमारे डाउनलोड ऑप्शन शो हो गए हैं। टैप करते हैं। Enable autoplay button. Auto. Show and search results button. Share button. Share. Add to favorites button. Hide download options button. Download file. WAV button. वाव बटन, MP3 button. MP3। तो यहाँ पे वेव फॉर्मेट और MP3 फॉर्मेट, आप 2 फॉर्मेट के अंदर अपने साउंड्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे अभी मेरा फोकस MP3 फॉर्मेट पे, और मैं यहाँ पे जैसे ही क्लिक करूँगा, Untitled dash Google Chrome. Document busy blank. Search result. Downloading 735 KB. BBC line bells dash new line 07012074.mp3 alert. Download complete. Call. डाउनलोडर कोलन BBC साउंड इफेक्ट्स बेल टोन, कुछ ऐसा ही नाम है इसका। तो ये हमारी डाउनलोड हो चुकी है। तो ऐसे ही हम आगे और भी साउंड इफेक्ट्स को Show more detail. डाउनलोड Play कर button. सकते Play. हैं। Enable looping. Share button. Add to show down. Show more. Play button. Play sound. जैसे एक और साउंड है ये। Pause sound. Pause. Play sound. Play. Pause sound. Enable looping button. Pause button. Pause sound. Play sound. Play. तो ये है। तो अब मैं आपको एक बार से वापस बताता हूँ कि हमने इस साइट के अंदर क्या किया। हम गूगल क्रोम पे जाएंगे और वहाँ पे लिखेंगे BBC साउंड इफेक्ट्स। BBC साउंड इफेक्ट्स जैसे ही हम लिखेंगे तो हमारे पास एक साइट आज शो हो जाएगी। हम उस साइट को ओपन करेंगे। वहाँ पे हमें एक लिंक मिलेगा ब्राउज कैटेगरीज से, हम उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद वहाँ पे हमारे पास फ़िल्टर्स आएंगे कुछ, तो हम उसमें से कैटेगरी के फ़िल्टर को सिलेक्ट करके वहाँ पे कैटेगरी आएंगी 23 कैटेगरीज, तो हम उनमें से किसी एक कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद हम
जब टैब से नेविगेट करेंगे तो हमें वहाँ पे साउंड इफेक्ट्स मिलेंगे, हम उन्हें प्ले कर सकते हैं और उसके साथ में उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं वेव और MP3 फॉर्मेट में। तो ये कुल मिला के एक बहुत बड़ा आर्काइव है। यहाँ पे आपको 16,000 तक साउंड इफेक्ट्स मिल जाते हैं, BBC साउंड इफेक्ट्स साउंड आर्काइव। और ये डेमो वीडियो ये ट्यूटोरियल मैंने अभी इस पे लैपटॉप पे बनाया था, यानी मेरे कंप्यूटर पर, लेकिन आप इसे अपने मोबाइल फ़ोन यानी एंड्रॉयड या आईफोन में भी यूज़ कर सकते हैं। इस वेबसाइट को मैंने अभी इसको PC पर ब्राउज़ किया था, आप इसको कहीं पे भी ब्राउज़ कर सकते हैं और इससे साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसे वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे जाके आप इसको ब्राउज़ कर सकते हैं आराम से। तो गाइस, आई होप कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कर दें। Google Chrome toolbar address. Op64c/program/file/bin/64bit/ops folder view list Google Chrome. ये दिखाता हूँ कि हमारी वो फाइल डाउनलोड हुई या नहीं हुई। हम रन डायलॉग पे चलते हैं। Run dialog. Type the name of a program, folder, document, or internet resource, and Windows will open it for you. OPLOADS. Text unavailable. Desktop list. File Explorer. मैं अपने डाउनलोड्स फोल्डर के अंदर आ गया हूँ। Downloads. Yesterday. Today grouping expanded. BBC line bells --2 line 0701. देखिए साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो गया। अब मैंने इस पर एंटर किया है। VL space. तो ये हमारा साउंड इफेक्ट चल रहा है। BBC line bells --2 line 07 space. Op64c folder view list. तो जैसा कि आपने देखा कि ये हमारा सक्सेसफुली साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो चुका है साइट के ऊपर से। तो गाइस, आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स हमें ज़रूर बताएं और इस नॉलेज को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। और आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपको फ्यूचर में ऐसे ही बढ़िया और एडवांस कंटेंट इस चैनल पर आपको देखने को मिलेंगे। तो गाइस, आपसे विदा लेता हूँ। अगली Ops is already running row 1 column 1. Op64c. तब तक के लिए जय हिंद, जय Launch anyway भारत। enter. Cancel enter button. Ops Studio 24.0.3 left. Parent. Studio mode. Stop recording.